म्यांमार 7.7 तीव्रता के घातक भूकंप से मलबे में तब्दील हो गया है। भूकंप का पड़ोसी देश थाईलैंड पर भी बड़ा प्रभाव पड़ा। एक के बाद एक बहुमंजिला इमारतें और पुल ढह गए। नवीनतम रिपोर्टों के अनुसार मरने वालों की संख्या लगभग 150 है। सैकड़ों लोग मलबे में फंसे हुए हैं। इस रोंगटे खड़े कर देने वाली घटना के कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए हैं। हालांकि विशेषज्ञ इस घटना को बिल्कुल भी असामान्य नहीं मानते हैं। भूकंप का केंद्र म्यांमार का सागाइंग क्षेत्र है, जो भूकंप प्रवण क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। वैज्ञानिकों को डर है कि निकट भविष्य में यहां और भी बड़े भूकंप आ सकते हैं।